મળી જાય પછી આપણને પી ઓફ એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ સેવન, એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ સેવન માટે સંભાવના શોધવાનું રહેશે. તો લેટ એમ બી ધ પેરામીટર ઓફ ધ ડિસ્ટ્રીબ્યુશન. ધારો કે પોઈઝન ડિસ્ટ્રીબ્યુશનના પ્રાચલ એમ છે, તો એમના સંભાવના ઘટત્વ વિધેય ઈ રિસ્ટ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ઈ રિસ્ટ ટુ માઇનસ એમ એમ રિસ્ટ ટુ એક્સ બાય એક્સ ફેક્ટોરિયલ થાય, જ્યાં એક્સ 0, 1 ટુ ઇન્ફિનિટી સુધી અને એમની કિંમત હંમેશા 0થી મોટી હોય છે. હવે આ સંબંધ આપણને આપેલું છે પી ઓફ એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 2 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9, પી ઓફ એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 4 પ્લસ 90 પી ઓફ એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 6 આપેલું સંબંધ છે. આમાંથી આપણે મીન વેરિયન્સ અને સ્ટાન્ડર્ડ ડેવિએશન શોધીશું. હવે સંભાવના ઘટત્વ વિધેયમાં એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 2 આપણે મૂકીએ તો ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ એમ રિઝ ટુ 2 સંભાવના ઘટત્વ વિધેય શું છે? ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ એમ રિઝ ટુ એક્સ બાય એક્સ ફેક્ટોરિયલ. તો અહીં એક્સની કિંમત 2 મૂકીએ તો એમ રિઝ ટુ 2 બાય 2 ફેક્ટોરિયલ થાય, એક્સની કિંમત 4 મૂકીએ તો એમ રિઝ ટુ 4 બાય 4 ફેક્ટોરિયલ થાય, અને અહીં એક્સની કિંમત 6 મૂકીએ તો એમ રિઝ ટુ 6 બાય 6 ફેક્ટોરિયલ થાય. હવે લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડમાં ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ છે અને રાઇટ હેન્ડ સાઈડના બંને પદોમાં ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ છે. તો રાઇટ હેન્ડ સાઈડમાંથી ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ કોમન લઈને લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ સાથે આપણે આ કેન્સલ કરી શકાય. તો વોટ રિમેન્સ? એમ સ્ક્વેર બાય 2 ફેક્ટોરિયલ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9, એમ રિઝ ટુ 4 ઈ રિઝ ટુ માઇનસ એમ કેન્સલ હો ગયા, એમ રિઝ ટુ 4 બાય 4 ફેક્ટોરિયલ પ્લસ 90 એમ રિઝ ટુ 6 બાય 6 ફેક્ટોરિયલ. અબ લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ મેં એમ સ્ક્વેર હૈ, રાઇટ હેન્ડ સાઈડ મેં હમ એમ સ્ક્વેર કોમન લે સકતે હૈ. એમ સ્ક્વેર કોમન લે લેંગે તો યહાં પે એમ સ્ક્વેર બચેગા ઓર યહાં પે એમ રિઝ ટુ 4 બચેગા ઓર યહાં પે હમ એમ સ્ક્વેર કો કેન્સલ કર દેંગે. તો ક્યા બચેગા? 1 બાય 2 ફેક્ટોરિયલ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9 એમ સ્ક્વેર બાય 4 ફેક્ટોરિયલ પ્લસ 90 એમ રિઝ ટુ 4 બાય 6 ફેક્ટોરિયલ. દેરફોર 1 અપોન 2 ફેક્ટોરિયલ ઇઝ ઇક્વલ ટુ, હવે આપણે એમ સ્ક્વેરને પણ કોમન લઈ શકીએ, તો 9 એમ સ્ક્વેર અને અંદર શું બચે? 1 અપોન 4 ફેક્ટોરિયલ એટલે 4 ઇન્ટુ 3 ઇન્ટુ 2 ફેક્ટોરિયલ પ્લસ 9 કો કોમન લિયા તો યહાં પે 10 બચા, 90 મેં સે 9 કોમન લિયા તો યહાં પે 10 બચા. એમ સ્ક્વેર બાય 6 ફેક્ટોરિયલ કો ભી હમ 6 ઇન્ટુ 5 ઇન્ટુ 4 ઇન્ટુ 3 ઇન્ટુ 2 ફેક્ટોરિયલ લિખ સકતે હૈ, ક્યુંકિ યહાં પે લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ મેં વી હેવ 2 ફેક્ટોરિયલ. તો 1 અપોન 2 ફેક્ટોરિયલ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9 એમ સ્ક્વેર કોમન લિયા ઓર યહાં પે યે બચા હૈ. તો નેક્સ્ટ સ્ટેપ મેં હમ 2 ફેક્ટોરિયલ કો ભી કોમન લે લેંગે ઓર 2 ફેક્ટોરિયલ કો કોમન લેકે વો લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ કે સાથ કેન્સલ હો જાયેગા. તો બચેગા ક્યા? દેખો યહાં પે ખાલી 1 બચેગા લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ મેં. 1 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9 એમ સ્ક્વેર 1 અપોન 12 પ્લસ યહાં પે હૈ 10 ઓર 6 ઇન્ટુ 5 ઇન્ટુ 4 ઇન્ટુ 3 યાનિ કે 360 એમ સ્ક્વેર. અબ 0, 0 ઇસકા કેન્સલ હો ગયા. 1 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 9 એમ સ્ક્વેર 1 અપોન 12 પ્લસ એમ સ્ક્વેર બાય 36. અબ ઇન દોનો કા લસવ 12 ઓર 36 કા લસવ લિયા યહાં પે તો બચા 3 પ્લસ એમ સ્ક્વેર. અબ 9 4 ઝા 36 હોતા હૈ તો યહાં પે ખાલી 4 બચા, ઉપર કા 9 કેન્સલ હો ગયા. 1 ઇઝ ઇક્વલ ટુ એમ સ્ક્વેર 3 પ્લસ એમ સ્ક્વેર બાય 4. ઠીક હૈ, અબ યહાં પે હમે 4 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 3 એમ સ્ક્વેર 4 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 3 એમ સ્ક્વેર 4 લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ મેં ચલા ગયા, એમ સ્ક્વેર કો 3 કે સાથ મલ્ટીપ્લાય ક્યા પ્લસ એમ રેઝ ટુ 4. તો એમ રેઝ ટુ 4 પ્લસ 3 એમ સ્ક્વેર, 4 કો હમ રાઇટ હેન્ડ સાઈડ મેં લેકે આયે તો માઇનસ 4 હુઆ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 0. અબ યે ક્વાડ્રેટિક ઇક્વેશન કે સમાન હૈ,
तो देयरफोर एम इसके दो अवयव हमें मिले, एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस फोर बराबर ज़ीरो। तो एम स्क्वायर की दो कीमत मिली, एम स्क्वायर इज इक्वल टू वन अथवा एम स्क्वायर बराबर माइनस फोर। तो अब एम स्क्वायर कैन नेवर बी नेगेटिव, तो एम स्क्वायर इज इक्वल टू खाली वन ही बचा। अब जब एम स्क्वायर इज इक्वल टू वन है इम्प्लाइज दैट एम बराबर प्लस और माइनस वन। अब हमने पहले ही क्वेश्चन में पढ़ा एम हमेशा ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए, देयरफोर एम इज इक्वल टू प्लस वन। ये एम की फाइनल कीमत हमें मिल गई। अब एम मिल गया यानी कि पॉइजन वितरण का एम हमेशा मीन और वेरियंस होता है, तो देयरफोर मीन इज इक्वल टू वेरियंस इज इक्वल टू एम इज इक्वल टू वन, और स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि प्रमाणित विचलन बराबर रूट ओवर वेरियंस यानी वेरियंस का वर्गमूल यानी कि रूट एम इज इक्वल टू वन। तो हमें मध्यक मिल गया, विचरण मिल गया और प्रमाणित विचलन मिल गया, ये सब कुछ वन है। इसके बाद हमें इसी क्वेश्चन में पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू सेवन हमें ढूंढना है। वो कैसे ढूंढेंगे, फिर से संभावना घटत्व विधेय में x इज इक्वल टू सेवन हमें रखना है। तो e रेज टू माइनस m, m रेज टू सेवन बाई सेवन फैक्टोरियल, m की कीमत माइनस वन है, एम की कीमत माइनस वन है, एम इज इक्वल टू वन और एम की कीमत यहाँ पे वन रखा, एक्स बराबर सेवन डिवाइडेड बाय सेवन फैक्टोरियल। अब ई रेज टू माइनस वन इज इक्वल टू जीरो पॉइंट थ्री सिक्स सेवन नाइन, ये कीमत हमें दी हुई है, तो इज इक्वल टू जीरो पॉइंट थ्री सिक्स सेवन नाइन डिवाइडेड बाय सेवन फैक्टोरियल की कीमत हमें रख देनी है फाइव ज़ीरो फोर ज़ीरो। अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें फाइनल 0.00007 फाइनल आंसर पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू सेवन के लिए हमें मिल गया। अब हम एक और क्वेश्चन लेंगे। अ साइंटिस्ट हैड अ ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स अंडर स्टडी एंड फाउंड दैट टू पार्टिकल्स पर मिनट गेट्स डिकेड ड्यू टू रेडियो एक्टिविटी। Find the probability that at a particular minute exactly three particles get decayed, more than three particles get decayed, less than three particles get decayed. और यहाँ पे e raised to minus 2 की कीमत हमें 0.1353 ये दी हुई है। अब इसको हम इसी क्वेश्चन को गुजराती में समझ लेते हैं। एक वैज्ञानिक एक कणों ना समूह ऊपर किरणोत्सर्ग ना अभ्यास करे छे अने तेमने शोधियो के दर मिनटे बे कणों किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए छे। ठीक है, टू पार्टिकल्स पर मिनट गेट्स डिकेड ड्यू टू रेडियो एक्टिविटी। तो एक मिनट में चौक्कस त्रण कण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए तेनी संभावना शोधवानी रहेशे, एटले के प्रोबेबिलिटी दैट एट अ पर्टिक्युलर मिनिट एक्जैक्टली थ्री पार्टिकल्स गेट डिकेड। त्रण थी वधु कण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए एटले के मोर देन थ्री पार्टिकल्स गेट डिकेड एनी संभावना शोधवानी रहेशे, अने त्रण थी ओछा कण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए तेनी संभावना पण शोधवानी रहेशे, एटले के लेस देन थ्री पार्टिकल्स गेट डिकेड। हवे अपने धारिए के x बराबर
किरणोत्सर्गथी बगड़ी जवाना कणोनी संख्या। एम बराबर मध्यक बराबर बे कण प्रति मिनिट मिनिट आ आपेलो छे। हवे एक्स ए पॉइजन चल छे तो पॉइजन चलना संभावना घटत्व विधेय पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू ई रिज टू माइनस एम एम रिज टू एक्स बाय एक्स फैक्टोरियल। अब पहली संभावना हमें क्या ढूंढनी है, प्रोबेबिलिटी ऑफ एग्जैक्टली थ्री पार्टिकल्स गेट डिकेड। तो पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू थ्री के लिए हमें संभावना ढूंढनी है और एम इज इक्वल टू टू वो मध्यक हमें दिया हुआ है। तो ई रिज टू माइनस टू एम की कीमत हमने टू रख दी, फिर से यहाँ पे एम की कीमत टू रखी और x की कीमत थ्री रखी क्योंकि x इज इक्वल टू थ्री है डिवाइडेड बाई x इज इक्वल टू थ्री फैक्टोरियल। अब e रिज टू माइनस टू की कीमत हमें दी हुई है 0.1353, तो वो कीमत हमने रख दी 0.1353 इंटू एट डिवाइडेड बाई सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिल रहा है 0.1804। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी ऑफ मोर देन थ्री पार्टिकल्स गेट डिकेड, एटले कि त्रण थी वधु कण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए तेनी संभावना। एटले कि पी ऑफ एक्स ग्रेटर देन थ्री बराबर पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू फोर पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू फाइव प्लस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू अनंत सुधी। पण अनंत सुधी पण हमने खबर छे कि कुल संभावना कोई पण संभावना वितरण ना कुल संभावना हमेशा वन होय छे। तो पी ऑफ एक्स ग्रेटर देन थ्री इज इक्वल टू वन माइनस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो प्लस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू वन प्लस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू टू प्लस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू थ्री। कारण कि अहीं आ पी ऑफ अहीं आपणे जो पी ऑफ जीरो पी ऑफ वन पी ऑफ टू पी ऑफ थ्री ने आमा एड करिए तो हमने वन मळशे। तो वन माथी आ बधा ने अगर हम माइनस कर देंगे तो ये वाली संभावना हमें मिल जाएगी, यानी कि पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू फोर पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू फाइव ये सारी संभावना हमें मिल जाएगी। अब हमें पता है पॉइजन चल का संभावना घटत्व विधेय बराबर ई रिज टू माइनस एम एम की घात एक्स डिवाइडेड बाय एक्स फैक्टोरियल और उसका पुनरावर्तित संबंध पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू वन इज इक्वल टू एम बाय एक्स प्लस वन पी ऑफ एक्स। तो अब पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू ज़ीरो के लिए हम सबसे पहले ढूंढेंगे क्योंकि हमें वन में से पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू ज़ीरो पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू वन पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू टू प्लस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू थ्री इन सबको हमें बाद करना है, इसलिए हम पी ज़ीरो पी वन पी टू पी थ्री ये सब ढूंढेंगे। अब पी ऑफ ज़ीरो इज इक्वल टू ई रिज टू माइनस टू टू रिज टू ज़ीरो एक्स की कीमत ज़ीरो रख रहे हैं डिवाइडेड बाई ज़ीरो फैक्टोरियल। अब टू रिज टू ज़ीरो इज ऑलवेज वन, कोई भी नंबर उसकी घात अगर ज़ीरो होती है वो हमेशा वन मिलता है हमें। तो इज इक्वल टू ई रिज टू माइनस टू की कीमत हमें दी हुई है इज इक्वल टू 0.1353। अब पी ऑफ वन, अब यहाँ पे एक्स की कीमत हम वन रख रहे हैं इज इक्वल टू यहाँ पे हम पुनरावर्तित संबंध यूज़ कर रहे हैं पी ऑफ वन इज इक्वल टू टू बाई एक्स प्लस वन की जगह वन रखा है तो टू एम की कीमत टू है डिवाइडेड बाय एक्स की एक्स प्लस वन की कीमत वन है तो एक्स की कीमत कितनी होगी पी ऑफ ज़ीरो। अब पी ऑफ ज़ीरो की कीमत हमारे पास 0.1353 है तो इज इक्वल टू टू इंटू 0.1353 इज इक्वल टू इसको कैलकुलेट करेंगे तो 0.2706 ये हमें मिलेगा। अब पी ऑफ टू इज इक्वल टू फिर से एम बाई एक्स प्लस वन पी ऑफ एक्स। अब एक्स प्लस वन की कीमत टू है एम की कीमत टू है और फिर से एक्स प्लस वन की कीमत हमें टू पता है तो पी ऑफ एक्स एक्स की जगह क्या आएगा वन क्योंकि एक्स प्लस वन टू है तो एक्स की कीमत वन होगी। अब पी ऑफ वन की कीमत हमें पता है 0.2706 तो वो कीमत हम यहाँ पे रखेंगे और टू और टू कैंसिल हो जाएगा तो हमें खाली 0.2706 मिलेगा। पी ऑफ थ्री, अब पी ऑफ थ्री में फिर से हम ये पुनरावर्तित संबंध यूज़ करेंगे तो पी ऑफ थ्री बराबर
m की कीमत 2 है, x प्लस 1 3 है और p ऑफ x बराबर p ऑफ 2 लिखना है, तो p ऑफ 3 बराबर 2 बाई 3 p ऑफ 2 बनेगा, तो 2 बाई 3 p ऑफ 2 बना, 2 बाई 3 इंटू पी ऑफ 2 की कीमत हमारी 0.2706 थी, वो हमने रख दिया और मिल गया कीमत 0.1804। अब ये सारी संभावनाओं की कीमत हम यहाँ पे रखेंगे, इन सब का सरवाड़ा करेंगे और उसको 1 में से माइनस करेंगे, तो हमें पी ऑफ एक्स ग्रेटर देन 3 बराबर 0.1431 ये संभावना मिल गई। तो ये किसकी संभावना मिली? त्रण थी वधु कण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए, इनी संभावना हमने मड़ी। हवे प्रोबेबिलिटी ऑफ लेस देन 3 पार्टिकल्स गेट डिकेड, दैट इज पी ऑफ एक्स लेस देन 3। अब पी ऑफ एक्स लेस देन 3 यानी कि पी ऑफ 0, पी ऑफ 1 और पी ऑफ 2, क्योंकि एक्स की कीमत खाली 0 से ही शुरू हो सकती है, तो पी ऑफ 0, पी ऑफ 1 और पी ऑफ 2। अब पी ऑफ 0, 1 और 2 की कीमत ऑलरेडी हमने प्रीवियस पार्ट में हमने कैलकुलेट किया है। पी ऑफ 0 हमारा मिला था 0.1353, पी ऑफ 1 मिला था, पी ऑफ 2 मिला था, तो इन सब का हम सरवाड़ा कर लेंगे तो 0.6765 मिला। तो ये हमें किसकी संभावना मिली? प्रोबेबिलिटी ऑफ लेस देन 3 पार्टिकल्स गेट डिकेड, दैट इज त्रण थी ओछा कर्ण किरणोत्सर्ग थी सड़ी जाए तेमनी संभावना हमने मड़ी। हवे बीजा एक दाखला छे, द नंबर ऑफ मंथली ब्रेकडाउन्स ऑफ अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ कंप्यूटर यूज बाय एन ऑफिस इज 1.6। फाइंड द प्रोबेबिलिटीज दैट दिस काइंड ऑफ कंप्यूटर विल फंक्शन फॉर अ मंथ विदाउट अ ब्रेकडाउन, विद वन ब्रेकडाउन एंड विथ टू ब्रेकडाउन्स। इसका मतलब है अगर एक ऑफिस में वपराती एक कंप्यूटर का मासिक भगाण यानी कि कंप्यूटर का ब्रेकडाउन, मासिक भगाण अगर 1.6 हो तो आ कंप्यूटर मा आखा महीना मा काम थाय तो एक भगाण थाय अने बे भगाण थाय तेनी